and online admission is going on. अपने बच्चों के नामांकन हेतु लॉग इन करें www.rpsbiharsharif.com। बचपन इंडिया का फेवरेट प्ले स्कूल। करवाए अपने बच्चों का फ्री नामांकन। पता डीडीसी आवास के पीछे, नालंदा हेल्थ क्लब रोड, एतवारी बाजार, बिहार शरीफ, नालंदा। अधिक जानकारी के लिए विजिट करें www। नमस्कार, आप देख रहे हैं आइडिया सिटी न्यूज नेटवर्क और मैं हूं आपके साथ अश्मिता तिवारी। दरभंगा में कोरोना की लहर इस कदर व्यापक है कि लोग कोरोना जांच करने से डर रहे हैं। एक एक कर 40 लोगों ने दम तोड़ दिया। आधा दर्जन लोग डीएमसीएच के कोविड वार्ड में भर्ती हुए, लेकिन वहां से उन्हें घर वापस नहीं आता देख लोगों में भय का माहौल व्यापक है। इतना ही नहीं, जिस कारण से लोग जांच नहीं करवा रहे हैं उस कदर तो ये लग रहा है कि कई लोग बीमार हैं। जागरूकता के अभाव के कारण इस गांव में ऐसी स्थिति आई है, लेकिन जिला प्रशासन की तरफ से जागरूकता की ऐसी लहर दौड़ी कि सभी लोग धीरे धीरे जागरूक होने लगे और टीकाकरण केंद्र में जाकर टीका लगवाने लगे। जिलाधिकारी ने 28 टीकाकरण एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर विभिन्न पंचायतों में रवाना किया, जिसके कारण आज सभी लोग टीका ले रहे हैं और स्वस्थ भी हो रहे हैं। वहीं इस पंचायत के मुखिया वली अहमद कोरोना पॉजिटिव थे। उन्होंने कहा कि हमारे पंचायत में टीकाकरण का अभियान नहीं चला था, जिसके कारण 2 से 2.5 महीनों में कोरोना से 40 लोगों की मौत हो गई और कई लोग बीमार हैं। उनका कहना है कि जागरूकता के अभाव के कारण भी हमारे गांव में ऐसी स्थिति आई है। वहीं जिला प्रशासन और जिला प्रतिरक्षण पदाधिकारी अमरेंद्र कुमार मिश्रा का कहना है कि हम लोगों की तरफ से हमेशा कोरोना को लेकर जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है और लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है। आप लोग वैक्सीन लें, मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बनाए रखें, घर में रहे, सुरक्षित रहे। बार बार मार्किंग से लोगों को जागरूक किया जाए। उनका कहना है कि बच्चे संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन की तरफ से टीकाकरण एक्सप्रेस को रवाना किया गया, जो प्रखंड में घूम घूम कर लोगों को जांच करेगा और उन्हें जागरूक करेगा। दरभंगा से राजू सिंह की रिपोर्ट। अभी तक 81वां टेस्ट हो गया है। ये अलहुदा एकेडमी कुम्हरौली में है, जाले प्रखंड जाले। ये हम लोग रैपिड एंटीजन टेस्ट कर रहे हैं। 10 मिनट के अंदर बता देते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, और सबके मोबाइल पर शाम को मैसेज चला जाएगा। अभी तक कोई पॉजिटिव नहीं आया है, सब नेगेटिव। जांच बहुत ज़रूरी है, इसी से तो पता चलेगा कि कोई पॉजिटिव अगर है तो उसको फिल्टर कर सकते हैं, आइसोलेट कर सकते हैं, स्प्रेड को आप रोक सकते हैं इससे। ये सबसे पहला स्टेज तो जांच ही है, उसके बाद ही आप कुछ कर सकते हैं। देखिए, ये मतलब ये नहीं है कि खांसी सर्दी बुखार है तो कोरोना ही है, और ये भी मतलब नहीं है कि सीजनल ही होगा। कुछ आदमी कहते हैं कि ऐसे सर्दी खांसी है, टेस्ट नहीं कराएंगे। टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए। सर्दी खांसी है या भी नहीं है, करा लेना बेहतर होता है। कुछ लोगों को सिम्टम डेवलप नहीं होता है इम्यूनिटी की वजह से, मगर वो स्प्रेड तो कर सकते हैं दूसरों को, इसीलिए टेस्ट कराना पड़ेगा। स्प्रेड नहीं हो, इसके लिए अगर एक भी पॉजिटिव है तो उसको हम लोग फिल्टर कर सकें, उसको आइसोलेट करके ट्रीटमेंट कर सकें कि और वो आगे बीमारी बढ़ नहीं सके। इसके लिए हम लोग सब जगह अभी तो आज कल आ गया है, अभी ये उपलब्ध है। अभी 18 का जो है सब 44 वाला जो है सब अभी फील्ड में जाकर के पंचायत लेवल पर ही वैक्सीनेशन हो रहा है। कल 18 गाड़ी RBSK का टोटल निकला हुआ है और PSC लेवल पर भी हो रहा है वैक्सीनेशन। अब एग्जैक्ट प्रखंड का तो बारे में नहीं बता सकते, तो DIO साहब देखते हैं, उन्हीं से पूछना पड़ेगा क्या आज की स्थिति में क्या है। लेकिन सभी जगह दवा कल आ गई है, सब जगह गया हुआ है। दूसरी बात है कि वैक्सीनेशन का तो वहाँ के आदमी के नहीं ले रहा है, उससे हम लोग को नहीं है। हम लोग माइक्रो प्लान बना हुआ है पंचायतवार, वो हर एक पंचायत में घूम घूम के वैक्सीनेशन होगा। अब उसका किस दिन समय वहाँ जाएगा, इसकी माइक्रो प्लान के हिसाब से ही बताया जा सकता। वो हम पता कर लेंगे, प्रभारी से पता करेंगे उस ब्लॉक के कि क्या उसमें क्या वस्तु स्थिति, इसी के हिसाब से होगा। अभी तो RBSK गाड़ी कल 18 को प्रचार, उसमें सब में माइक लगा हुआ है, सब प्रचार कर रहा है। बाकी भी प्रचार सुदूर क्षेत्र जो है जहाँ पहले वैक्सीनेशन सेंटर नहीं था, तो वहाँ घूम घूम के वो
सरकारी भवन जो भी है, स्कूल, पंचायत भवन या अन्य कोई सरकारी भवन है तो वहीं पर बैठ के वहाँ लाभार्थी को जो 45 प्लस से ऊपर है सबका टीकाकरण वहाँ करना है। अभी जिला में हम लोग 28 टीम लगाए हैं जो RBSK का टीम है, वो सभी प्रखंड में है। अलबम क्षेत्र में भी एक तो हम लोग सदर से लेके दिए हैं, तो टोटल 28 को टीम यहाँ काम कर रहे हैं। डालिया प्रखंड में वो तो सोशल मोबिलाइजेशन का है कि बहुत जगह से आया है कि वैक्सीनेशन में पब्लिक उतना